So guys, अभी हम लोग जुलाके का हाईवे में way to Dzuleke and look at the nature guys. इतना शांति ना, इतना शांति है कि क्या ही बोलूँ यार, इतना फ्रेश है ना। और एंड तक ज़रूर देखना क्योंकि बहुत मज़ेदार होने वाला है। और चैनल में नया है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दो, कमेंट करो। तो आज हम लोग जा रहा है राइड में, सोलो राइड आज जाएगा। और आज तो Dzuleke में जाएगा। आज तो Dzuleke नेचर ब्यूटी ना, आज तो जाएगा नेचर ब्यूटी आप लोगों को दिखा देगा और राइड का थोड़ा मज़े ले लेगा, ठीक है। बनेगी मैं भी गूगल मैप से चेक करके जाने वाला है, आप लोगों को दिखा देगा। तो चैनल में नया है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दो। देखो अभी मौसम इतना ठंड है ना, मैंने ग्लव भी नहीं पहना और मौसम इतना ठंड है ना, क्या बोलूँ यार। पीछे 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 में है Dzuleke, अभी हम लोग बाहर जाएगा। इतना ज़्यादा भी नहीं है, अभी सुबह सुबह स्कूल का टाइमिंग हो रहा है ना, स्कूल कॉलेज का टाइमिंग हो रहा है। तो बस लोग स्टूडेंट्स लोग को पिक करके जा रहा है, इसलिए थोड़ा जाम है। व्यू आप लोगों को दिखा देने से ना, जो कोई नहीं गया Dzuleke में, आप लोग ज़रूर मन करेगा जाने का, ठीक है। इसके लिए एंड तक बने रहे भाई साहब। ये व्यू चेक करो, ओह माय गॉड। तो एक दफ़ा यहाँ से रास्ता देख लेगा मैप से। अरे नहीं तो गाइस, ये देखो हम लोग जोत्सोमा पहुंच गया। वेलकम टू जोत्सोमा। Look at this guys, wow, what a beauty nature guys। अरे यार देखो कितना सुकून है यार। ये है जोत्सोमा, ऊपर में जोत्सोमा है साइंस कॉलेज। Let's go ride with me, let's go। ओ भाई साहब ये देखो यार, ये देखो यार कितना खूबसूरत है यार। ओ ऊपर में देख रहे ना, वो है पुलिवा। ओ भाई साहब, ओ दोस्तों यार कितना पीस है ना, ओह माय गॉड। ऐसी पहाड़ों में आने का कितना पीस है ना, खुद आके एक दफ़ा तो देखो यार, एक्सपीरियंस तो करो। ओ बाहर में भी आके तो एक्सपीरियंस करो यार दोस्तों, कितना अच्छा है ना यार, क्या ही बोलूँ यार। और ऐसी नज़ारे देख के ना घूमना कितना मज़ा आता है। ओह यार, तो यहाँ थोड़ा ऑफ रोड मिलने वाला है। अभी यहाँ थोड़ा ऑफ रोड है, तो थोड़ा संभाल के जाना पड़ेगा, नहीं तो बहुत स्लीपी है, खड़ा हो जाती हूँ। Oh, look at this place, bro. किलोमीटर, तो अभी पहुंचना वाला है हम लोग का डेस्टिनेशन। और सो लुक एट दिस गाइस,
तो गाइस ये देखो अभी ये हनी ना 12 वाला हनी का भी ये देखो अभी मैंने इतना इतना वहाँ से ना वह एक देख रहे ना वहाँ से पार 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 करके यहाँ से ऐसा ऐसा आया। ओ भाई साहब इतना दूर से आया यार। अभी ये लोग भी जा रहे हैं। अभी यहाँ देखो उड़ रहा है अभी इतना दूर से। हाँ कितना था यार मासूम सा जगह में घूम रहा है। ओ भाई साहब इतना खतरनाक। ओ देख रहे हो पहाड़ पहाड़ यार कितना खूबसूरत है इतना। वो देखो ये सब ना वाइल्ड एप्पल ना वाइल्ड एप्पल मालूम है वाइल्ड एप्पल का पेड़ है ये सब बहुत सारा है वाइल्ड एप्पल का पेड़। ये देखो यार ये पॉइंट कितना खूबसूरत है। तो सुबह सुबह ये सब में ये देख रहे हैं ना ये सब में स्नोफॉल होता है लेकिन अभी सन इतना निकल गया सब मेल हो चुका है। ये देखो यार इतना खूबसूरत इतना प्यारा। देखो ये है ज़ुलेके का व्यू देखो कितना खूबसूरत है यार। अभी वहाँ जाती हूँ ठीक है। और गाइस देखो यहाँ फैमिली पिकनिक हो रहा है और यहाँ एक छोटा सा डैम अभी नीचे में भी पिकनिक का स्पॉट है वहाँ जाके आप लोगों को दिखा देगा। और यहाँ है हम देखो पहाड़ा देख रहे हो कितना खूबसूरत है यार कितना खूबसूरत। यहाँ तो कैंपिंग का प्लेस है कैंपिंग ना जो कैंपिंग सोने के लिए आता है ना वो लोग यहाँ सोता है। कैंपिंग का प्लेस यहाँ ऊपर में ना। तो अभी ये लोग विलेज लोग ना अभी बहुत डेवलप कर रहा है क्या छोटा सा ब्रिज है। वाह ओ भाई साहब ये देखो यार रोड कितना अच्छा है। Oh, यहाँ है तो वेलकम T.Khel पार्क ह्यू नम्बे
Kyunambe village, Poilwa. So this is Poilwa village, Peren, Nagaland. So I have reached Peren, Poilwa. Peren में आ गया हम जिलियन का लेन में. देख रहे हो वो छोटा सा लेक. अभी थोड़ा नीचे में जाते. नीचे देखो कितना अच्छा से सजा के रखा है ना. चेक आउट गाइस, वाओ कितना खूबसूरत है यार. पेरेन डिस्ट्रिक्ट में पोइलवा का रिसोर्ट. चेक दिस आउट, कितना खूबसूरत है. ओहो हो भाई साहब. सब लोग ने देख लिया. ये है पोइलवा का रिसोर्ट में अभी पेरेन में. तो अभी मैं यहाँ से जाएगा ना, वहाँ रास्ता से जाएगा. अभी पेरेन में जाएगा. अभी होने से तो पेरेन में जाएगा. पेरेन से वहाँ दिमापुर से निकल जाएगा. होने से तो जाएगा, नहीं तो वापस यहाँ से जाएगा कोहिमा से. तो देखती रहो. हाथ बहुत गंदा हो गया. सुना था लास्ट टाइम वो लोग ये नदिया में ना थोड़ा वो बेंच रखे, यही नदी से होटल करता है बोला था उन लोग. लकड़ी रखी ना, वुड से चेयर बना के ना, यही से होटल करते हैं बोला था. ओहो ये हुई ना भाई साहब. ओ प्लीज. So अभी लेट्स गो अगेन इन. ये रास्ता ऐसे ही होना चाहिए तो सब जगह ना. तो ये चेक करो ऊपर से नज़ारा कैसा देख रहा है. इतना प्यारा सा. सो गाइस मैं अभी वापस जा रहा है कोहिमा में. सो अभी थोड़ा यहाँ रास्ता में रेस कर रहा है. तो आज का राइड ऐसा ही था. कोहिमा तो जुलाके सोलो राइड आया और जुलाके आप लोगों को दिखा दिया. पोइलवा का रिसोर्ट आप लोगों को दिखा दिया. और कितना खूबसूरत है ना ये नज़ारा. अरे देखो यार, ओ कितना प्यारा. वहाँ से पोइलवा से निकल के पेरेन में जाएगा. पेरेन में जाके पेरेन से दिमापुर जाएगा और दिमापुर से कोहिमा वापस जाएगा सोचा था. लेकिन यहाँ से ना वो पेरेन जाने से थोड़ा दूर हो गया 3 घंटा. और पेरेन से दिमापुर 2 घंटा ऐसा हो गया ना. तो अभी लगभग 8 घंटा चलना पड़ेगा.
इसके लिए थोड़ा देर हो जाएगा, इसके लिए मैं वापस इसी जगह से जा रहा है और पेरेंट साइड नहीं जाएगा आज। तो नेक्स्ट टाइम से पेरेंट में जाएगा, पेरेंट में जाके थोड़ा जगह है तो वहाँ भी आप लोग को दिखा देगा। सो अभी आई एम ऑन माई वे टू कोहिमा अगेन, सो वे बैक टू कोहिमा। सो अभी कोहिमा जाएगा, थोड़ा यहाँ से थोड़ा रेस्ट करके ना कोहिमा जाएगा। तो वीडियो देख के अच्छा लगा तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दो तो आप लोग को, ठीक है। माय बॉडी जो मेरा राइट में हमेशा मेरा सपोर्ट करती रहता है, हमेशा मेरा साथ देती रहता है। थोड़ा थक गया इसके लिए उनको थोड़ा रेस्ट करने दे रहा है। सो अभी यहाँ से थोड़ा रेस्ट करके वापस जाएगा। सो वीडियो देखे अच्छा लगा तो लाइक करो, सब्सक्राइब करो, चैनल में नया है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करो और मिलते हैं अगली वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय।